प्रिय बंधुओं, आज मैं आप सबों को चंडी पाठ के प्रथम अध्याय का अनुवाद हिंदी में सुना पाऊंगा। नरपति एक महाबलवाना, जनभूषण जग में जन जाना, सच सुंदर शासक जन प्राणा, तेजवंत गुणवंत पुनाना, क्षमाशील पूजित शुभ कर्मा, जन पालक सुति प्राण सुधर्मा, महासैन्य संचालक स्वामी, प्रचुर कोशधर जन मनगामी, रण कर्कश भय रहित नरेशा, शासक कुशल सौम्य रतिवेशा, सूर्यपुत्र सावर्णी नामा, अष्टम मनु विख्यात प्रकामा, उसी रविसुत के कथा सुनाता, पाई शिवा बल बने विधाता। स्वारोचिस मन के अंतर में, जन्मे सुरथ चैत्र कुलवर में, पूर्ण धरा पर शासन करते, जनहित के पालन में रहते, प्रजा निरा में रहती थी तब, सुखासीन निर्भय होकर तब, सुत समपालित होकर सब जन, सदा बिहरते थे पुलकित तन। शासन बहुत भला था प्यारा, रिप पर दंड बड़ा था न्यारा, न्याय क्षमा के थे वे भूषण, धर्म धुरीण महारिप भूषण, पाकर कृपा महामाया की, रक्षा में रत रहे धरा की, शुभ रहा करते थे इनसे, कोला विध्वंसी रिपुमन से। कभी हुआ संग्राम कड़ाका, दोनों दल के उभरे आका, जोर शोर से आहो मेरा, लगे उछलने वीर व्रतिधा, होकर विजित सुरथ रण में तब, शोकातुर हो चले वह कहाँ अब, इस चिंता से बने महाकुल, भ्रांत बने अति होकर व्याकुल, पाकर इन्हें सख्त खिन्न जन, लगे लूटने सब मिल जन धन। मृगयामिष तब चले छोड़ घर, उदासीन हो चढ़े अश्व पर, जंगल मह देखा मुनि आश्रम, चिंता मिटी मिटे सारे तम, मेधा मुनि के दिव्याश्रम की, प्रभा देख कर बन कलियां बन की, खिलने लगी प्रमोद में भरकर, तब शाखा पर पुलकित होकर, हिंसा वृत्ति छोड़कर हिंसक, शांत भाव में बने अहिंसक, नाना विध जीवों से युक्त, मुनि का आश्रम था भय मुक्त, शिष्यों से मुनि होते बंदित, प्रेम सुधा से होते संदित, तब का तेज प्रकाशित होकर, मन के पाप ताप को धोकर, चलती हवा निराली प्यारी, सूर्य देव की प्रभा करारी, मृग मधुकर का रुचिर विहार, हंस पुंज की नई कतार, अद्भुत शोभा के बनसार, दो कपुंज से करते पार, वहीं भूप ने अपना ठौर, बना लिया मानो राठौर, सतकृत मुनि से होकर कुछ दिन, ममता से आकृष्ट खिन्न छिन्न, चिंता करने लगे महीप, चला गया कर से सब द्वीप, पूर्वजनों का पालित पोषित, राज्य हुआ शत्रु से शोषित, कैसे होते होंगे रक्षित, दुराचारी वृत्तियों से भक्षित, मदवर्षी मेरा वह हाथी, मेरे जो सुंदर थे साथी, उनकी हालत अब क्या होगी, मेरे प्रियजन जो थे भोगी,
रिपु के पीछे दौड़ जमा कर, खाते होंगे कैसे जाकर। अपव्ययी उन हरियों ने अब खाली कोस किया होगा तब। निष्कृप बनकर कछुआ शासन करते होंगे अहो प्रजासन। चित्त हमारा होता दुर्बल, सोच सोच कर काफी निर्बल। मिला एक इतने में वैश्य, शोकग्रस्त हो क्यों रे वैश्य। भर कर उसने बिना भाव से कहा भूप सुन बात चाव से। नाम समाधि मेरा जानो, बणिक कुल का मुझको तुम मानो। धनियों के कुल में था जन्मा, वैभव में रत रहा सुकर्मा। दुष्ट कलत पुत्र सबने मिल, हड़पा मेरा विभव सुनो खिल। किया नगर से बाहर मुझको, क्या बतलाऊं प्यारे तुझको। दुखी बने मत मित्र बनाए, शोकातुर हो विभव गंवाए। चिंता सदा बनी रहती है, नारी अब कैसे रहती है। सुत सजनों का क्या है हाल, यही सोच करता तत्काल। अरे बणिक बोलो तो सोच, जिसने तुमको दिया दबोच। क्षीण संपदा तुझे निकाला, उसके पीछे तुम मतवाला। बना हुआ क्यों हमें बता, जिस दुर्जन ने किया खता। उनके प्रति चित्त में प्रेम, लाते क्यों जो छीना क्षेम। बंधु कहते हो तुम तो ठीक, बात तुम्हारी सुंदर नीक। मन मत वाला मुझको मार, झूठे देता है अपना प्यार। निष्ठुरता न मुझे दे पाता, जिसे मैं सबको भूल जाता। पितृस्नेह पति का प्यार, सजनों का प्रिय उत्तम सार। छीना सब फिर क्यों अनुराग, जला रहे जो बनकर आग। जान कर यह दुष्टता की भी जान जाती जा रही है। मान कर यह मोदमयता देख अब झुझला रही है। गुणहीन बंधु बांधवों में स्नेहता दिखला रही है। दुख से मस्ती भरी रही पर दुख को ही भा रही है जब मन की व्यवस्था राह से भटका रही है। सांस लंबी सी उछल कर करुणता से गा रही है। राग की रस्सी बनाकर स्नेहता भरमा रही है। चिंतना है चित्त की साथी मुझे अकुला रही है। क्या करूं कुछ भी निभाता चेतना चकरा रही है। हो उपस्थित हाथ जोड़े वैश्य राजा ने कहा, नम्रता से सिर झुकाकर मग्न मुन में हो हार। बात पूछनी है मुझे प्रभु जो दुखाती है हमें। चित्त की लोलुपता अब तो सताती है हमें। राज्य छीना जा चुका है कोस जनधन सैन्य बल। जान पाती चित्त से ममता बनी जाती प्रबल। ज्ञात है मन को हमारा राज्य बल कुछ भी नहीं। अज्ञ बनकर सोचता मन दीनता बढ़ती रही। वैश्य भी होकर निराधित पुत्र पत्नी वृत्त से आत्मजन के लूटने से और उनके कृत्य से। हाय इतना भी हुए पर स्नेह मन में हो रहा। आज दोनों की न जाने ज्ञान क्यों है सो रहा। देख कर प्रत्यक्ष हानि मोह क्यों बढ़ता चला। चेतना से शून्य हमको भाव कैसे यह मिला। आई कहाँ से मूढ़ता अविवेकिता बलनाशिनी। मुझ में बणिक में है मुने ऐसी अविद्या घातनी। आप हैं सर्वज्ञ ध्यानी ज्ञान पुंज शिरोमणि। सार जग का है प्रभु क्या मोह क्यों बनता धनी। विषयी सभी जीव जीव होते हैं सब में ममता का है ज्ञान। सुनो ध्यान से वैश्य भूप अपना इधर लगा कर कान। नहीं एक सा विषय सबों में रहता है ये भी जानो। एक देखता नहीं दिवा में रजनी में कोई मानो। कुछ ऐसे हैं जीव जगत में और रात के रख तो ज्ञान।
समझदार होते हैं काफ़ी, होते उन्हें बड़ा अरमान। केवल नहीं मन होते हैं समझदार, भोगी बड़भागी, पशु पक्षी मृग भी होते हैं ज्ञान पंथ के अनुरागी। निद्रा तंद्रा मैथुन आलस, पशुओं में मानव सब होते हैं। सुख दुख की धारा में दोनों बहते हंसते फिर रोते। देखो तो इन पक्षी गणों को कैसे चारा खिला रहे, भूखे रहकर भी बच्चों को पकड़ चोंच को जिला रहे। लोभ नहीं इनको बच्चों से, हमें कहीं बदला देगा, पालन के बदले सारे खग नहीं उन्हें कुछ भी देगा। किंतु मनुष्य को देखो तो अब कितने बड़े रखे हैं स्वार्थ, पाल रहे हैं निज भक्त को, दिखलाते झूठे परमार्थ। समझदार जग के सब प्राणी करते अपना अपना काम, निज कर्मों से आते जाते पाते नहीं कभी विश्राम। जन्म मरण की परंपरा को नहीं तोड़ सकते अभिमानी, माया के ममत्व को गर्त में गिरते रहते हैं प्राणी। जगतपति की मोहनिशा में सोते हैं ये सारे प्राणी, सदा जोग निद्रा से मोहित होते रहते हैं ये अज्ञानी। ज्ञान युक्त जन के भी मन को बलपूर्वक लेती है खींच, निर्णय जगबन प्यारी माया, मोह निराशा पर देती फींच। सृष्टि कारिणी वही माया जगत सदा सृजा करती, होकर वही प्रसन्न जीव को मुक्त सदा मत से करती। परा नहीं विद्या कहलाती सनातनी देवी माया, बंधन में वही लाती है देती शापित है काया। सबको मोक्ष वही देती है उनके किए कर्म का ज्ञान, रख कर वह बंधन देती है मुक्ति दिव्य कर्मों से जान। विस्मय नहीं तनिक भी करना मोहामृत दोनों की खान, वही रही माया शिव प्यारी काल बनी लेती है जान। अधीश्वरी है पूर्ण जगत की कीटनक उसके सारे प्राणी, करती खेल सदा धरती पर सभी जानते हैं ज्ञानी। कौन महामाया देवी है कैसे जग में वो आई, है चरित्र उनका प्रभु कैसा किस कारण से वो आई। है प्रभाव फिर उनका कैसा, रूप भवानी का कैसा, प्रादुर्भूत हुई वह कैसे हो स्वरूप उनका जैसा। आप विलक्षण ज्ञानी प्रभु पर वेदों की महिमा की महान, साफ साफ हमको बतलावे महाभाग देता विज्ञान। नित्य मूर्ति व सृष्टि कारिणी जगत धारिणी है माया, विश्वरूपिणी विश्व शासिनी तरवर्षी देती छाया। रही ये जन्मा तो भी जग में प्रकट हुआ करती जानो, देव कार्य की सिद्धि हेतु धरती पर वह आई मानो। सुनो कथा उनके आने की और विलक्षण सारी बात, जब जब मत से धूम धड़ाके होते हैं भारी उत्पात। एक कारणों में मग्न धरा की शेख स्नाग पर थे आसीन, सुखपूर्वक जब सुप्त हुए थे निद्रा करके अतिपीन। तत्क्षण उनके कारण कुहर से दो असुरों का जन्म हुआ, मधु कैटभ थे नाम अनोखे आगे फिर क्या सुनो हुआ। कमलोद्भव को हनन हेतु दोनों ने अपना पाद बढ़ाया, भगे विधाता ने जब जा देखा विष्णु को सो या पाया। जिसने आलय बना रखा था हरि के नेत्रों में अपना, उसी योग निद्रा देवी का लगे मंत्र तब तो जपना। अधीश्वरी जो पूर्ण जगत की कांतिमयी अनुपम शक्ति, उनके ही चरणों में ब्रह्मा लगे दिखाने निज भक्ति। वो संसार पालिनी नित्य तू हरि की अपनी माया, तू ही सदा सदा निराली बढ़कार की हो काया। स्वर भी तेरा ही स्वरूप है सुधा तुम्हारा अनुपम रूप, ओंकार में तू ही रमती बिंदु रूप में बनी अनु। तू संध्या सावित्री जननी तू ही विश्वधारिणी माँ, भव की उत्पत्ति का कारण पालन करने वाली माँ। तू ही है संहार कारिणी जगन्मयी माता ब्याली, महामयी मेधा महाश्रुति महामोहिनी हो व्याली। महासुरी हो महाप्रकृति कालरात्रि हो गुणत्रयी, मोहरात्रि हो महारात्रि तुम, तुष्ट शांति तुम क्षमामयी। शूल शंख यश चक्रधारिणी बाण गदा सर ससधा हो, सदा परिधारे रहती हो बनी विचरती घोरा हो।
सौम्य सौमित और सौमित्र तू सत्सस रूप परमेशी सर्वरूपणी सर्वशक्ति तू शक्ति अनुपा सर्वेशी सब पदार्थ में तू ही रमती शक्ति धारिणी अखिलेशी अखिलेश्वर की को सुला रखी है आगे जगा दो मिथिलेशी हो सभ्य महामाया तू परवाणी मेरी है मुँह करो कृपा माँ हरिबोधन से क्षमा करो माँ सारा चूक मुझको शिव को और विष्णु को तूने ही तन दान किया रक्षा कौन करेगा अब तो तेरे बिना महामाया तू अपने उदार भाव से अपने आप प्रशंसित हो भला कहाँ ताकत है सुर में जिसे तुम अनुशंसित हो जगा शीघ्र अग्निश्वर को माँ मधुकैटभ को में ला दो मोह जैसे मरे असुरी दोनों इनमें ला दो भारी क्षोभ असभ्य भावना से प्रेरित हो अतिप्रसन्न हो असभ्य भाव से माँ आई ब्रह्मा के पास नेत्र बाहु मुख छन्ना सा से छोड़ विष्णु का प्यारा साथ जगते ही जगे स्वामी तब देख दैत्य को उलझ पड़े बाहु युद्ध में लगाए जब दोनों दानों उलझ पड़े बाण सहस बाहु युद्ध में हरि ने उनको उलझाया उन उन्मत्त महापापी को माया ने फिर भरमाया पड़े मुँह में उन दोनों ने हो उन्मत्त कहीं यह बात बड़े पुष्ट हो पुष्ट तुम्हारा सौर्य बीज का है सौगात मांगो हमसे जो चाहो तुम सौर्य तुम्हारा है शासित हो विष्णु तुम बड़े बहादुर देंगे हम तुमको वांछित बल विक्रम से हो प्रसन्न तो मेरे कर से मारे जाओ यही हमें दो धनुजेश्वर नहीं और कुछ हमें सुनाओ एक उपाय निकालो तब तो धरती जल से है भरपूर सूखा स्थान जहाँ हो मारो दृढ़ प्रतिज्ञ हम दानो सूर डरते नहीं शत्रु से प्यारे नहीं प्राण का हमको मोह सत्य प्रतिज्ञा रहे हमारी नहीं हमें है कुछ भी क्षोभ होगा वैसा ही हरने का चक्र सुदर्शन को धारा निज जंघा पर दोनों को रख निज आयु से था मारा विधि के सोनमांत से इनका प्रादुर्भाव हुआ न्यारा और प्रभाव कहेंगे आगे जो इनका जग में न्यारा। इन सारे शब्दों में प्रथम अध्याय समाप्त।